أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه وآله وبارك وسلم السلام عليكم اے وطن کے سجیلے جوانوں میرے نغمے تمہارے لیے ہیں اے آڈٹ کے سجیلے جوانوں میرے لیکچرز تمہارے لیے ہیں تو پھر 701 تو آپ نے ریوائز کیا ہوگا, کیا ہے نا, کیا ہے نا, زیادہ کانفیڈنس تو نہیں دکھا رہا آپ کا, آپ کی بات دل خوش کر دیا. یہ تو آپ لوگ اتنے اچھے کیوں ہیں, مطلب کبھی کبھی آپ مجھے کمپلیکس ہو جاتے ہیں یار, سب کچھ تیار کر کے آ جاتے ہیں اور وہ سوال بھی کوئی نہیں پوچھتے. سر بچپن سے اچھے ہیں, بس سر میں بچپن سے ہی یہ غلط فہمی ہے کہ آپ اچھے ہیں, یہ غلط فہمی ہے جو کہ بچپن سے پائی جاتی ہے. بس سر آئی کیپ مجبور کر دیتا ہے, آئی کیپ بھی تو ہے جو آپ کو مجبور کر دیتا ہے. اگر آئی کیپ نہ ہوتا, اگر آئی کیپ اتنا ظالم نہ ہوتا تو پھر آپ اس کا بھی وہی حال کرتے جو کہ بیچلرس کا ہو گیا ہوا. بچے آخری دنوں میں جا کے پڑھتے ہیں, دو دن تین دن پہلے, وہ بھی پڑھتے نہیں ہیں, پچھلے 5 سالہ پرچے سالو کرتے ہیں اور اسی کی بیس پہ جا کے ایگزام دے آتے ہیں اور پاس بھی ہو جاتے ہیں. تو آئی کیپ چاہتا ہے کہ آپ شروع سے ہی تمام ایتھکس کو فالو کریں, پروفیشنل بیہیویئر کے ساتھ کلاسز لیں اور اپنی انٹیگریٹی کے ساتھ چیزوں کو پریپیئر کریں اور پھر تمام حاصل کی ہوئی نالج کو کانفیڈینشیل کر دیں. شاید آپ لوگ میری بات کو لیٹ انڈرسٹینڈ کریں, سر آپ نے دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھ دیا ہے, بس اب کیا کریں, آپ کی رگیں بہتی چلی جا رہی ہیں تو اس کے اوپر ہم کیا کر سکتے ہیں. اور بتائیں رمضان کے بعد کی فیلنگز کیا ہیں, آئی کیپ رزلٹ کے بعد کی فیلنگز کیا ہیں, کچھ سکون زندگی میں واپس آیا, کچھ موٹیویشن واپس آئی ہے کہ بھائی اب مجھے آگ لگا دینی ہے, اب مجھے سارا سلیبس کور کرنا ہے, اب مجھے انی مچا دینی ہے, اب میں جو ہوں وہ اگلے سیشن کے اندر دیکھنا, بھائی میں 3-4 پیپر تو ایسے کھڑکا کے جاؤں گا نا کہ آئی کیپ کو لگ پتا جائے گا کہ اس کا پالا کس نے پڑا. A bit confident, a bit touched. پتہ ہے ہر بچہ جب ایگزام میں جاتا ہے نا تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس نے تیاری نہیں کی ہوئی. اگر وہ آئی کیپ میں ایگزام دینے جا رہا تو اس نے کم سے کم بھی ایک ایوریج تیاری تو کی ہوگی, اور بہت سارے بچے ایسے ہوتے ہیں جو کہ ایوریج تیاری کے ساتھ بھی پاس کر سکتے ہیں. پتہ اس کے پیچھے ریزن کیا ہوتی ہے؟ اینی گیسز, اس کے پیچھے ریزن کیا ہو سکتی ہے؟ آپ نے بہت کیسز دیکھے ہیں, سنے ہیں کہ جناب میں تو پورے 6 مہینے لیکچرز بھی
कभी लिए कभी नहीं लिए, टेस्टिंग भी कभी की कभी नहीं की, मगर स्टिल मैंने पेपर पास कर लिया। पेपर भी मेरा ना 70, 72, 75 का हुआ था, आईकैप ने पास कर दिया। क्या इसके पीछे क्या लगता है? देखिए, अगर उसने स्मार्ट वर्क करना होता ना तो वो डे वन पे प्लानिंग करता, तो ये स्मार्ट वर्क नहीं है, ये स्मार्ट वर्क नहीं है। बात है सेल्फ बिलीफ की, सेल्फ बिलीफ की। हर बच्चा तैयारी करके आईकैप सेंटर पहुंचता है, हर बच्चे को वही क्वेश्चन पेपर डिलीवर किया जाता है, हर बच्चे के पास मोर और लेस वही काला मार्कर या काला पेन होता है, उसको वैसा ही टेबल मिलता है, उसको वैसा ही इन्वायरमेंट मिलता है, और उसने वही चीजें याद की होती है जो कि सबने याद की हुई है। असल चीज है कि आप कितने कॉन्फिडेंस से पेपर सॉल्व कर रहे हैं। अगर आप पेपर डर के सॉल्व कर रहे हैं ना तो वो आपके पेपर पे वाजिया शो होना शुरू हो जाता है कि भाई इस बच्चे ने, इसको आता होगा मगर ये खुल के एक्सप्रेस नहीं कर पाया, खुल के लिख नहीं पाया। और फिर एग्जामिनर भी आपको दबे दबे मार्क्स दे रहा होता है। फिर एक रीजन ये भी है जो कि एमन ने डिस्कस किया है कि दे स्टे ऑन अ राइट ट्रैक। हमारी गलती ये भी है कि हम अपना इलाज करवाने जाते हैं और हम एक से जायद हकीमों को पकड़ लेते हैं, हकीम एक्स, हकीम वाई, हकीम जेड, तीनों का मटेरियल पकड़ के एक मतरंजन तैयार करेंगे और कोशिश करेंगे कि वो मतरंजन खाएं, मगर हकीकत ये है कि वो जो एक मिक्सर आप लोग बनाते हैं वो आपके लैपटॉप में पड़ा रह जाता है। बड़ा शौक होता है बच्चों को कि मुझे ये भी मिल जाए, इसके नोट्स भी मिल जाए, उसके टेस्ट मिल जाए, ये किताब पढ़ लूँ, ये किताब पढ़ लूँ। एट द एंड जब आखिरी महीना होता है ना, वही बच्चे पैनिक हुए होते हैं क्योंकि उन्होंने अपना पैनिक सामान पिछले 3 महीनों में खुद ढूंढ के तैयार किया होता है। एक लम्हा फिक्री है सबके लिए, आपके लिए भी है, आपके जूनियर्स के लिए भी है, इवन सीफेब वालों के लिए भी है कि वो चीजें नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ से बस पकड़ते रहते हैं, इकट्ठा करते रहते हैं, जोड़ते रहते हैं, ना उनके पास जिंदगी में इतना टाइम आता है कि एक एक चीज को पढ़ सके, और ना वो इस काबिल कभी हो पाते हैं कि वो अपना फिर एक कॉन्फिडेंस लेवल उतना हाई कर लें कि उनको लगे कि उनको सब कुछ आता है। स्मार्ट वर्क करें, बिल्कुल करें, मगर उस स्मार्ट वर्क के लिए भी पहले हार्ड वर्क करना जरूरी है। एकदम से स्मार्ट वर्क नहीं होता। स्मार्ट वर्क करें आखिरी महीने में, आखिरी 1.5 महीने में, जब आप लोगों ने रिवीजन करनी, जब आप लोग एंडिंग के करीब करीब होंगे। ये स्मार्ट वर्क नहीं है कि एक स्टैंडर्ड उठाया, अच्छा जी 4 पेज है, मैं 2 पेज याद कर लूंगा, ये मेरा स्मार्ट वर्क है। अभी टाइम हार्ड वर्क का, अभी टाइम हार्ड वर्क है, अभी टाइम रिस्क का, अभी रिस्क है कि जनाब कौन सा एरिया इंपॉर्टेंट है या कौन सा नहीं। मुझे इससे हट के ये सोचना है कि मुझे तमाम एरियाज तैयार करने हैं, फिर तभी मैं आगे जाके उस टाइम पे उस पोजीशन पे आऊंगा कि मैं पिक एंड चूज कर सकता हूँ। ये टाइम पिक एंड चूज करने का नहीं है। अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे बच्चे अभी से पिक एंड चूज में लग जाते हैं। तो ये कुछ छोटी छोटी बातें हैं जो कि हम साथ साथ डिस्कस भी करते रहते हैं, आज भी कर रहे हैं। इसका अल्टीमेट पर्पस ये होता है कि आप अगर कुछ इस तरह की गलतियों में आ रहे हैं या कर रहे हैं तो उनको ओवरकम कर लें। अभी भी टाइम है, चीज़ों को वापस ट्रैक पे ले आए और अपने आप को इस काबिल कर लें कि
ये पेपर आप पहली गो में निकाल लें। और मजे की बात ये कि अगर आप मेरिट के साथ निकालेंगे तो आई विल बी मोर हैप्पी। तो मुझे बताइए 701 से कोई सवाल? आईएस से 701 से इफ यू हैव एनी क्वेश्चन, एनी क्वेश्चन। ऑल राइट, तो कल हम लोगों ने 701 को डिस्कस किया था। हम लोगों ने समझा था कि की ऑडिट मैटर क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है। हम लोगों ने देखा था कि ये किस साल के मैटर्स होते हैं, किसकी जजमेंट के ऊपर होते हैं। और एक चीज जो कि समझना बहुत जरूरी है वो ये कि जनाब ये हमेशा अच्छाई बयान कर रहे होते हैं। ये कंपनी की बुराई के लिए नहीं बनाए जाते, ये कंपनी की अच्छाई के लिए बनाए जाते हैं ताकि ट्रांसपेरेंसी बरकरार रहे, शेयर होल्डर्स को पता चलते कि जनाब ये कंपनी उनके लिए एफर्ट्स कर रही है, उनके पैसों को सेव कर रही है, अच्छे कंट्रोल्स लगा रही है, अच्छा काम कर रही है, ताकि यूजर्स मजीद भी कंपनी की तरफ अट्रैक्ट हो। फिर हम लोगों ने ये देखा था कि कहां कहां पे कैम देना जरूरी है और कहां कहां पे कैम देना जरूरी नहीं है। जनाब लिस्टेड कंपनी के अंदर कैम मस्ट है, अदर देन लिस्टेड अगर लॉ कह दे, भाई लॉ ने कह दिया तो मतलब लॉ ने कह दिया, भाई ने कह दिया तो भाई ने कह दिया। तो अगर लिस्टेड कंपनी हो, कैम ने आना हो, कैम ना मिल रहा हो, अहमद भाई अगर आप थोड़ा सा सफर कर लेते तो मैं उस तरफ आ रहा था। लिस्टेड कंपनी हो, कैम ने आना हो, कैम ना आ रहा हो, तो क्या करेंगे, डिफाइन कर देंगे और नीचे लिख देंगे We have no CAM to communicate. एक बात। दूसरा कि CAM को determine कैसे करना है, तो उसके लिए कुछ benchmarks हैं, कुछ filters हैं। तो आपसे request ये है कि वो benchmark और वो filter आपने याद कर लेने हैं, क्योंकि exam के अंदर ICAP के पास इतना बड़ा सवाल नहीं होता कि वो दो पेजों में सवाल को फैलाए और फिर आपसे कहे कि जनाब ये चार पांच कैम्स हमने आइडेंटिफाई किए हैं, बताएं इनमें से कौन सा कैम आपको लगता है कि सूटेबल है कि उसको डाला जाना चाहिए। तो वो जो फिल्टर्स दिए हुए हैं आपने उनको याद कर लेना है। आज का टारगेट ये है कि कैम को दिखाते कैसे हैं ऑडिट रिपोर्ट के अंदर। देखिए हमने ये देखा है अभी तक रिपोर्ट में कि कैम की डेफिनेशन आ रही है और एक हमारी अजम्पशन ये है कि देयर इज नो कैम टू कम्युनिकेट। Now, CAM communicate करना कैसे करें, CAM को रिपोर्ट के अंदर डालना कैसे डालें। उसके लिए सबसे पहली बात यह है कि आपने डेफिनेशन तो लिखनी है, CAM है या CAM नहीं है। CAM की डेफिनेशन हर दफा आएगी। क्या यहां तक बातें समझ आ रही हैं? कैम होगा या कैम नहीं होगा, कैम की डेफिनेशन जरूर होगी। ठीक है, आपने कैम जब लिखना है ऑडिट रिपोर्ट के अंदर तो कोशिश ये करनी है कि उसको कॉलमिनर फॉर्म में लिखना। ये बातें किताब में नहीं दी गई, उसको कॉलमिनर फॉर्म में लिखना। अब वो कैसे लिखना है, अभी वो भी फाइल आपके साथ शेयर करता हूं। सबसे पहले आप क्या करेंगे जनाब, आप रेफरेंस देंगे कि ये बात अगर फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में मौजूद है जिसका कैम आप बनाने जा रहे हैं तो वो कहां पे लिखी हुई है, किस डिस्क्लोजर में आपने वो बात डिस्कस की हुई है फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर, तो उस रेलिवेंट डिस्क्लोजर का रेफरेंस दे देंगे। ठीक है, फिर आप लिखेंगे कि why do you think कि ये चीज इतनी ज्यादा सिग्निफिकेंट थी कि आपको इसे कैम बनाना पड़ा। इन अदर वर्ड्स शायर की मुराद ये है कि why you thought या आपकी जजमेंट क्यों थी कि ये क्यों कैम बनना चाहिए, वो लिख देंगे। इसमें अगर आप थोड़ा सा गौर करें तो इसके अंदर आप वही बातें लिखेंगे जो कि वो फिल्टर्स वाली बातें।
ठीक है, ये वही बातें आएंगी जो कि उन फिल्टर्स में आप लोगों ने पढ़ी थी। तो अगर आपको लगता है कि आप वही बातें एज इट इज रिप्रोड्यूस कर देंगे तो दैट इज द बेस्ट पॉलिसी। तीसरा, ऑडिट के अंदर अब आपने उसको एड्रेस करना है, यानी कि अब आपने बताना है कि आपने उस मुद्दे के ऊपर क्या क्या काम किया, आपने तमाम प्रोसीजर्स बताने हैं, बताना है कि आपके प्रोसीजर्स लगाने के बाद क्या आउटकम आया और आपकी उस चीज को लेके क्या ऑब्जर्वेशंस हैं। ये तो होगी किताबी बात कि कैम को रिपोर्ट के अंदर लिखना कैसे है। मैंने क्या कहा, कॉलमनर फॉर्म में लिखना है, कॉलमनर फॉर्म के ऊपर कैम की डेफिनेशन आनी चाहिए, कॉलमनर फॉर्म के लेफ्ट साइड के ऊपर वो रेलेवेंट एरिया, जिस एरिया पे कैम बनना है। अगर वो चीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के अंदर भी आ रही है, उसका कोई डिस्क्लोजर मौजूद है, तो उस डिस्क्लोजर का रेफरेंस आएगा। फिर आप नीचे बताएंगे कि व्हाई यू थिंक कि ये कैम बनने के काबिल था। तो टेक्निकली आप वही फैक्टर्स लिख रहे होंगे जो कि हमने कल स्टडी किए थे एंड के ऊपर। और फिर राइट साइड के ऊपर आपने वो पूरी कहानी बतानी है कि क्या क्या आपने काम किया, क्या क्या आपने चीजें निकाली, कैसे कैसे आपने एविडेंस हासिल किया, आपकी ऑब्जर्वेशन क्या थी, और सारी कहानी आपने राइट साइड वाले कॉलम में बता दी। अगर आपको ये बातें क्लियर है तो फिर हम इसकी प्रैक्टिस की तरफ चलते हैं। एक दफा पढ़ लें ताकि चीजें आपके माइंड में हो, और मुझे बताइए इफ देयर इज एनी क्वेश्चन। इसको रीड करें, अंडरस्टैंड करें और फिर मुझे बताइएगा कोई परेशानी है या नहीं। Is that all clear? बताता हूं ये प्रोसीजर्स क्या है, कैसे आप लोगों ने बनाने हैं, इसके ऑब्जर्वेशंस क्या क्या हो सकती हैं, वो सारी बातें भी मैं करता हूं। अभी सिर्फ आपसे ये सवाल है मेरा कि क्या इसकी प्रेजेंटेशन किस तरीके से करनी, वो बात समझ आ रही है? प्रेजेंटेशन वाला एलिमेंट क्लियर होता है? अच्छा, अब नॉर्मली आईकैप कैफ लेवल के ऊपर कैम की ड्राफ्टिंग टेस्ट नहीं करता या नहीं कर रहा, मगर एक डर, एक खौफ हमेशा से पाया जा रहा है कि अगर आईकैप ने किसी भी अटेम्प्ट में 5-6 नंबर के लिए टेस्ट एमी से कर लिया कि जनाब ये एरिया है और इस एरिया के ऊपर कैम लिखे, एक ऑप्शन ये है ना कि आप कंपनी में जाते हैं, जजमेंट को अप्लाई करते हैं, कैम ढूंढते हैं और फिर कैम लिखते हैं, ये तो एक पूरी कहानी है। आईकैप आपको एकदम से कह दे कि जनाब ये एक एरिया है, ये ऑडिटर ने आइडेंटिफाई किया है, अब आपने इसके ऊपर कैम लिखना। इस तरह का सवाल सीफैप के अंदर उसने रिसेंटली टेस्ट करना स्टार्ट किया है। नॉर्मली जो सीफैप के सवाल होते हैं वो थोड़े से एडवांस लेवल के ज्यादा होते हैं और हम ये प्रेफर नहीं करते
कि वो बच्चा कैफ लेवल पे करे, या अगर कोई बहुत ही अच्छा सवाल हमें मिलता है वहां पे तो हम उसको मोल्ड कर देते हैं उसके सॉल्यूशन को, और उसको ज्यादातर हम लोग पे टेस्टिंग के अंदर टेस्ट कर रहे होते हैं। अब मुझे ये डर हमेशा से होता है कि भाई आई कैप शायद कभी किसी टाइम पे 5 नंबर 6 नंबर 8 नंबर का कोई एरिया आपको दे दे और कहे इस पे कैम लिखे। तो इस चीज को ओवरकम करने के लिए मैं एक डॉक्यूमेंट आपके साथ शेयर करता हूं, ISA 701 की ड्राफ्टिंग। क्या आपके पेज के क्या आपके स्क्रीन के ऊपर पेज चेंज हुआ? अच्छा, अब इस PDF में क्या क्या बात है, ये है ओवरऑल ड्राफ्टिंग के ऊपर। इसमें हमने क्या किया है, मैंने इसमें कोई 14 कॉमनली आस्क्ड या कॉमन आस्केबल एरियाज को इकट्ठा कर दिया, जो कि नॉर्मली आपको फाइनेंशियल्स में मिल जाते हैं, रेवेन्यू, गुडविल, रीवैल्यूएशन का कॉन्सेप्ट, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट के अंदर एडिशंस का कॉन्सेप्ट, नॉन करंट एसेट हेल्प फॉर सेल, ये शायद आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है या है, कैफ लेवल पे है नॉन करंट एसेट हेल्प फॉर सेल, आई डोंट थिंक सो, ये सीफैब में है, ये पांचवा एलिमेंट है क्या? नहीं है, ये नहीं है, तो आप पांचवें को इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि ये फाइल मैं सीफा वालों के साथ भी शेयर करता हूं, तो ठीक है जी। टेक्स्ट कंटिजेंसीज, टेक्स्ट तो है, लिटिगेशन क्लेम्स ये भी है, रिटायरमेंट बेनिफिट शायद ना हो, डेफर टैक्स ये है, रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शंस आपको पता है, लॉन्ग टर्म लोन, इन्वेंट्री, ट्रेड डेट्स और चेंज इन अकाउंटिंग पॉलिसी IAS 8। तो अगर ICAP ने किसी टाइम कभी कोई टेस्टिंग करनी चाहिए तो मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई मुश्किल एरिया आपको देगा, मुझे लगता है कि वो इन्वेंट्री, प्रॉपर्टी प्लांट, इस तरह का एरिया देगा जिससे बच्चे वाकिफ ज्यादा होते हैं। तो अब इसको ड्राफ्ट कैसे करना है, कोई भी एरिया कैम का आ जाए, कभी भी आ जाए, तो सबसे पहले तो ऊपर आपने उसको डिफाइन कर देना, ये तो हमें पता है, उसकी डेफिनेशन इज अ मस्ट, ठीक है, उसके बगैर तो कोई गुजारा नहीं। डिफाइन करने के बाद मैंने आपसे कहा था कि इसको कॉलमनर फॉर्म में लिखना है। अब आपके सामने इस वक्त जो मैं इन्वेंट्री का एरिया खोलता हूं, एक सेकेंड, आपके सामने इस वक्त ये इन्वेंट्री का एरिया शो हो रहा होगा और आप देखें कि दो कॉलम्स आ रहे हैं, एक लेफ्ट पे आ रहा है और एक राइट पे आ रहा है। लेफ्ट के अंदर मैंने आपसे कहा था कि उस एरिया का नाम आएगा, जैसे ये इन्वेंट्री लिखा हुआ आ रहा है, फिर मैंने आपसे कहा किताब में लिखा हुआ है कि आपने नोट का रेफरेंस देना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ये बात कहां पे लिखी हुई है, तो ये देखें, रेफर करो नोट नंबर फला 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 इन फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये बात। फिर आपको क्यों लगा कि ये कैम बन सकता है, याद है क्यों लगता है कि ये कैम बन सकता है, तो मैंने आपसे कहा था कि वो फैक्टर्स आपने उठा के यहां पे लिख देते हैं। अब ये लाइन पढ़िएगा, रेफर कर दिया नोट नंबर लेट्स सपोज 23 ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, कंपनी की जो इन्वेंटरी की अमाउंट है वो इतनी है, अमाउंट आ गई, वी आइडेंटिफाइड इन्वेंटरी एज अ की ऑडिट मैटर, हम इन्वेंटरी को की ऑडिट मैटर इसलिए मान रहे हैं बिकॉज ये एक तो अमाउंट उसकी सिग्निफिकेंट है एज कंपेयर टू अदर एसेट्स, और कंपनी ने अच्छे तरीके से आइडेंटिफिकेशन कर दी है उस इन्वेंट्री की जो कि ऑब्सोलीट है, या कंपनी ने लोअर ऑफ कॉस्ट और NRV इस दफा अच्छे तरीके से निकाली है, तो हमें इस चीज को बताने में फख्र महसूस हो रहा है कि कंपनी ने ये एक रिस्की एरिया था जो कि अच्छे से प्रेजेंट कर दिया, तो हम कंपनी की अच्छाई आपके सामने बयान करने लगे हैं। अब यहाँ पे वर्डिंग्स कुछ भी हो सकती है क्योंकि ये आपकी जजमेंट है, ये इसकी कोई स्टैंडर्ड वर्डिंग नहीं है। आप अगर चाहें तो यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं कि चूंकि ये एरिया ज्यादा रिस्की था
और हमें इस एरिया पे ज्यादा काम करना पड़ना था, तो हमारा काम कंपनी ने आसान कर दिया। लोअर ऑफ कॉस्ट एनआरवी उन्होंने अच्छे तरीके से कैलकुलेट कर दी, इन्वेंट्री को मैनेज अच्छे तरीके से किया हुआ था, हमें इसके ऊपर कम काम करना पड़ा। लिहाजा मैनेजमेंट की इस एफर्ट्स को देखते हुए हमने इसको कैम बनाने का फैसला कर लिया, और ये यूजर की अंडरस्टैंडिंग के लिए भी इम्पोर्टेंट है। यानी कि उन फैक्टर्स में से कोई से भी तीन चार फैक्टर पकड़े, उनको जोड़ा, थोड़ी सी कहानी बनाई और यहाँ पे लिख दिया। यहाँ पे आपकी दो चीजें काम आएंगी, एक राइटिंग स्किल, एक ग्रामेटिकल स्किल। कोशिश करनी है ऑडिट के पेपर में स्पेलिंग मिस्टेक्स और ग्रामर की मिस्टेक्स कम से कम हो। तो लेफ्ट साइड वाला कॉलम समझ आ रहा है किस तरीके से बना है? लेफ्ट साइड वाला कॉलम नजर आ रहा है, समझ आ रहा है? आपने बताया, रेफरेंस दे दिया कि जनाब ये चीज फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इस जगह में पाई जा रही है, जाके देख लो। फिर कंपनी के जो इन्वेंट्री के वैल्यू है वो ये है। और क्यों लग रहा है आपको कि ये एक कैम बन सकता है? आपने तीन चार फैक्टर्स पकड़ने हैं, उनको जोड़ देना है और एक कहानी बिल्ड कर देनी है। हर बच्चे की कहानी अपनी अपनी होगी, हर बच्चे की कहानी अपनी होगी, सिर्फ उसको लिखना आना चाहिए कि क्यों आपको लग रहा है कि ये कैम है। अल्फाज उठाने वो वाले हैं और उसमें अपनी चीजें फिट करनी है। जार्गन्स वही यूज होंगे जो कि वहां पे लिखे हुए, उनसे नहीं हटना, बस उसको कहानी की शक्ल आपको दे। क्या हर बच्चे को लेफ्ट साइड वाला कॉलम समझ आ रहा है? बताएं बताएं, जल्दी बताएं, कोई कंफ्यूजन है लेफ्ट साइड वाले कॉलम में तो डिस्कस करें। तीन बातें आ रही हैं, रेफरेंस आ रहा है, अमाउंट आ रही है, और क्यों कैम बना है वो बातें आ रही हैं। अच्छा, अब राइट साइड पे आ जाए। राइट साइड पे आपने बताने हैं प्रोसीजर्स, कि आपने क्या क्या काम किया उस एरिया के ऊपर। नॉर्मली ये जो प्रोसीजर्स हैं ये आप खुद से लिखते हैं, और उसका एक बेहतरीन हल ये होता है कि आपको वो रेलिवेंट स्टैंडर्ड की नॉलेज होनी चाहिए। अब जैसे इन्वेंट्री है, इन्वेंट्री का मुझे बताइए स्टैंडर्ड कौन सा है? IS2। तो अब आप क्या क्या बातें लिख सकते हैं? अब अगेन राइट साइड वाला कॉलम भी हर बच्चे का वेरी करेगा। आप क्या बताएंगे? आप बताएंगे कि जनाब हम कंपनी में गए और हमने इन्वेंट्री काउंटिंग की, हमने इन्वेंट्री देखी कौन सी इन्वेंट्री कहाँ कहाँ पे पड़ी हुई है, कैसे कैसे पड़ी हुई है। हमने सैंपल बेस के ऊपर कुछ इन्वेंट्री पकड़ी और उसकी वैल्यू चेक की, उसके साथ लगे हुए तमाम सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को देखा। फिर हमने देखा कि क्या कोई इन्वेंट्री एक्सपायर तो नहीं हो रही। फिर हमने देखा कि कंपनी ने क्या कोई एक्सपर्ट अपॉइंट किया है इन्वेंटरी मैनेजमेंट के लिए, क्या कंपनी का कोई ऐसा सॉफ्टवेयर था जो कि कंपनी की इन्वेंटरी को मैनेज कर रहा हो। फिर हमने देखा कि उन्होंने जो उन्होंने इन्वेंटरी मैनेज की हुई है वो फाइफो पे की हुई है या एफको पे की हुई है। फिर हमने ये देखा कि क्या कंपनी ने इसके तमाम डिस्क्लोजर्स बनाए हैं या नहीं बनाए। दैट्स इट, स्टैंडर्ड वाली बात है। यस, शुरू में मसला आएगा प्रोसीजर्स बनाते टाइम, मगर ये मसला खत्म हो जाएगा जब हम लोग सब्सटांटिव प्रोसीजर्स कर चुके होंगे। मैं रिपीट कर रहा हूं, अगर आप अभी से प्रोसीजर्स को बनाने की कोशिश करेंगे, सोचने की कोशिश करेंगे, तो शायद शुरू में आप दो या तीन प्रोसीजर्स से ज्यादा ना सोच पाए, ज्यादा ना दिमाग चला पाए, ना बातें जहन में आ रही हो। ये नॉर्मल है अभी करंट फेज में, मगर जैसे ही हम सब्सटांटिव के चैप्टर्स खत्म कर चुके होंगे 8, 9, 10, तो तब आप जब इस एरिया पे वापस लैंड करेंगे तो आप इसके प्रोसीजर्स फटाफट लिख रहे होंगे कि तो भाई मैंने ये चेक किया, ये चेक किया, ये चेक किया, ये चेक किया, और उसकी बेस पर मैं कैम बना रहा हूं। ये सारी बातें मैं क्यों आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं? इसका पर्पज ये है, इसका पर्पज ये है कि आपको कैम का पता हो कि कैम प्रेजेंट कैसे होता है, और कभी अगर आई कैप इसके बारे में कुछ सवाल पूछ ले तो आप बिल्कुल ब्लैंक ना बैठे हो एग्जाम में, कुछ ना कुछ प्रोड्यूस कर रहे हो।
और आपको बताता चलूं, आईकैप एक आधा सवाल ऐसा रखता है जिससे वो ये असेस करता है कि एक बच्चा कितना ज्यादा एडवांस सोच सकता है। रीसेंट पेपर में भी एक सवाल ऐसा था जो कि बच्चे की स्किल को चेक कर रहा था, नॉलेज को चेक नहीं कर रहा था। और अगर बच्चा 40s में फेल हो रहा हो ना, या 45 तक फेल हो रहा हो, और उसने वो वाला सवाल अच्छा किया हो, स्किल वाला, तो आई क्या उसको फिर 50 के करीब लाके पास भी कर देता है। कहीं मेरी बातें डाइजेस्ट हो रही? एक और एरिया देखते हैं जो कि आपने आसानी से पहले भी समझा है, रिलेटेड पार्टी। अभी आपको पता है, सबसे पहले वही बातें, रेफरेंस कर दिया जनाब, ये नोट नंबर फलां में पाया जाता है, ठीक है, अगर कोई अमाउंट है तो उसकी अमाउंट लिख दें, फिर नीचे बता दें कि क्यों आपको लग रहा है कि रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन एक स्कैम बनने के काबिल है। जनाब कंपनी की बहुत सारी ट्रांजेक्शन है रिलेटेड पार्टी के साथ, जिनमें सब्सिडरी भी आती है, एसोसिएट भी आती है, हम ये कैम इसलिए बना रहे हैं क्योंकि यहाँ पे रिस्क बहुत ज्यादा होता है, मटेरियलिटी बिल्कुल जीरो होती है, और कंपनी ने इस दफा जो हमें लिस्ट प्रोवाइड की है वो कंप्लीट है, जिसकी वजह से हम ये कह रहे हैं। और ये यूजर की अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये करंट अफेयर से ताल्लुक रखती है, तो इसके लिए हम इसको कैम बना रहे हैं। ये वो बातें आपने उठाकर लिख दी लेफ्ट साइड पर। अब राइट पे आए, आपने पढ़ा है रिलेटेड पार्टी क्या है, उनमें क्या क्या काम होते हैं। अब देखिए ये आपको प्रोसीजर्स आते हैं, ऑब्टेन किया आपने अंडरस्टैंडिंग कंट्रोल्स के ऊपर, ये बात आपको पता है, कंपनी से कहा कि मुझे तमाम ट्रांजैक्शंस की डिटेल दें, ये बात भी आपको पता है, कंपनी से कहा कि मुझे वो लिस्ट प्रोवाइड करें जहां पे आपने रिलेटेड पार्टीज के नाम लिखे हुए हैं, ये भी आपको पता है, फर्दर इंफॉर्मेशन हासिल करने के लिए आपने मिनट्स वगैरह पढ़े, ट्रांजेक्शन को गौर से देखा, सैंपल बेस के ऊपर आपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स को देख लिया, उससे पूछ लिया, इससे पूछ लिया, ये सारी बातें आप चैप्टर 11 में पढ़ चुके हैं। तो अगर आपसे आईकैप कभी कह दे कि जनाब ये है एक रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शन, इसका कैम बना दें, तो लेफ्ट साइड भी आपको पता है, राइट साइड भी आपको पता है, बस जो चीज आपने करनी है वो अच्छी प्रेजेंटेशन करनी है। तो एक अच्छी प्रेजेंटेशन के साथ आप इसमें मैक्सिमम मार्क्स ले सकते हैं। आईकैप अभी तक टेस्ट नहीं कर रहा, कभी अगर कर लिया तो ये डॉक्यूमेंट काफी आपके काम आएगा। एक दफा ये रिलेटेड पार्टी का पूरा कैंप पढ़े और मुझे बताइए क्या कोई मुश्किल बात लिखी हुई है इसमें, ये मैं उसको यहां तक ग्रीन कर रहा हूं, पढ़े जरा पढ़े और मुझे बताइए। जनाब कोई मुश्किल बात, कोई परेशानी वाली बात अगर यहाँ पे नजर आई है, पता है अब ये थोड़ी सी एफर्ट्स मुझे आपकी चाहिए, थोड़ा सा जज्बा मुझे आपका चाहिए, और थोड़ी सी हार्ड वर्क मुझे आपकी चाहिए।
इन आगे आगे आने वाले कुछ एरियाज में। एक एरिया और लेकर आते हैं, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट का। ये भी आपने छोटे होते या बड़े होते पढ़ा तो जरूर होगा। रीवैल्यूएशन, ये तो पता ना क्या होती है, रीवैल्यूएशन का पता ना क्या होती है। अच्छा शुक्र रही आपको पता जनाब। कंपनी ने रीवैल्यूएशन करवाई है, नोट में कहां लिखा हुआ है वो बात आ गई। कंपनी ने रीवैल्यूएशन करवाई है, क्यों लग रहा है कि कैम आएगा, वो सारी कहानी लिख दी कि जनाब आपने प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट को देखा क्योंकि ये अमाउंट मटेरियल थी और जिस बंदे ने वैल्यू किया है वो भी एक अच्छा बंदा था, एक कॉम्प्लेक्स जजमेंटल सी ट्रांजेक्शन थी, यूजर की अंडरस्टैंडिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थी और इससे यूजर्स मजीद अट्रैक्ट होंगे, कंपनी को बेनिफिट आएगा, तो हमें ये लग रहा है कि हमें इसको कैम बना देना चाहिए। वो बातें सारी एक जगह पे फिट हो गई। अब आपके आए प्रोसीजर्स, बहुत आसान। जरा सोचिए, एक कंपनी अगर रीवैल्यूएशन करवा रही है तो आप क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चेक करेंगे? जो सामने लिखा है वो उसको छोड़ दें, सिर्फ दिमाग से सोचे कि अगर एक कंपनी ने रीवैल्यूएशन करवाई है तो आप क्या क्या प्रोसीजर्स लगा सकते हैं। सोचना है और मुझे बताना है। भूल जाए जो सामने लिखा हुआ है, उसको छोड़ दें, इग्नोर करें, दिमाग का इस्तेमाल करें। जी रीवैल्यूएशन को अप्रूव किसने किया, रीवैल्यूएशन किससे करवाई, ठीक है, वैल्यूअर जो आया वो इंडिपेंडेंट था या नहीं था वो चेक कर लेंगे, इंडिपेंडेंट वैल्यूअर कितना काबिल था वो चेक कर लेंगे, उसके काम को चेक कर लेंगे, गुड और वेरी गुड। और सोचें सोचें, दिमाग का इस्तेमाल करें आप, जरा से क्या क्या चीजें आप नॉर्मली चेक करेंगे कि अगर एक जगह पे रीवैल्यूएशन हो रही है, बताएं। उस बंदे की रिपोर्ट कैसी है, वो कौन से टूल्स यूज कर रहा है, गुड, वो किस तरीके से काम कर रहा है, ठीक है, ये सारी बातें कौन सी आप भला कर रहे हैं, एक्सपर्ट वाली, तो चीजें क्रॉस लिंक हो रही है। सोर्स डाटा क्या था, ठीक है, उसकी रिपोर्ट देखेंगे, किसी और से भी करवा के चेक कर लेंगे कि क्या धूनमरी तो नहीं हो रही। फिर जो उसने अमाउंट निकाली है क्या फाइनेंशियल्स के अंदर वही अमाउंट आ रही है या नहीं आ रही। फिर IA-16 ने आपको याद होगा कहा था कि अगर आप किसी एसेट को रीवैल्यू करवाने का सोच रहे हैं या करवाने जा रहे हैं तो फिर उस अकेले को नहीं करवाना, पूरी क्लास को करवाना। ये बात याद है मेरे बच्चों, ये बात याद है, तो वो बात भी लिख सकते हैं, वो बात भी लिख सकते हैं कि क्या इंडिविजुअल एसेट रीवैल्यू हो रहा है या पूरी क्लास रीवैल्यू हो रही है। फिर रीवैल्यूएशन के बाद क्या कोई गेन या लॉस का कॉन्सेप्ट भी होता है? होता है, गेन आएगा लॉस आएगा, तो कंपनी ने वो रीवैल्यूएशन गेन या रीवैल्यूएशन लॉस को कैसे एडजस्ट किया है, उसकी अकाउंटिंग सही की है या नहीं की, हमने वो भी चेक कर लिया। तो ये दिमाग से सोचने वाली चीजें हैं, जितना अच्छा सोचते जाएंगे उतना बेहतर आप प्रोसीजर्स बनाते चले जाएंगे। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी आप रॉ हैं, बिल्कुल रॉ खड़े हुए हैं प्रोसीजर्स को लेके, बट जब हम 8, 9, 10 करके वापस आएंगे यहाँ पे तो आप फटाफट ऐसे लिख रहे होंगे। बट फॉर द टाइम बीइंग इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि यहाँ पे अगर आप इसका इस्तेमाल करना सीख गए तो वहां पे काफी आपको हेल्प मिलेगा। अब एक और एरिया देख लेते हैं जनाब, एडिशंस टू पीपी, प्रॉपर्टी प्लांट के अंदर एडिशंस। हमें लेफ्ट साइड में पता है वही बातें फिर से रिपीट हो रही है, हमें लेफ्ट साइड पे जाने की जरूरत नहीं है, राइट साइड पे आते हैं। मुझे बताइए प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट मजीद बढ़ रहा है, क्या क्या प्रोसीजर्स आप लोग लगा सकते हैं।
प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट बढ़ रहा है, फर्नीचर बढ़ रहे हैं, एसेट्स ये आपका अल्लाह वाला करे, फिक्स एसेट्स बढ़ रहे हैं, करंट एसेट्स बढ़ रहे हैं, तो क्या हमें प्रोसीजर लगाने चाहिए इस चीज को चेक करने के लिए? अगर कैम में वो आपसे पूछ ले तो क्या लिखेंगे? फिजिकल जाके चेक कर लेंगे कि क्या वो चीज वाकई में मौजूद भी है या सिर्फ कागजों में हो रही है, इनिशियल रिकग्निशन सही से की है या नहीं की, उसकी डेप्रिसिएशन कहाँ से चार्ज हो रही कहाँ से चार्ज नहीं हो रही, क्या इनवॉइस वैल्यू और उस एसेट की वैल्यू आपस में टैली कर रही या नहीं कर रही, एसेट रजिस्टर को देख लेंगे, वेरी गुड, किस अमाउंट में रिकॉर्ड किया जा रहा है वो देख लेंगे, तमाम डॉक्यूमेंट्स का एक समरी बना के उसको चेक कर लेंगे, फिर किस डेट के ऊपर वो एसेट कैपिटलाइज हो रहा है और उसकी डेप्रिसिएशन कहां से काउंट होनी शुरू हो रही है, वो एसेट यूज कहां से काउंट होना स्टार्ट हो रहा है। टेक्निकली ये वो बातें हैं जो कि आप सवाल में, जो कि आप अकाउंटिंग के सवाल में ना जिन बातों में फंस रहे होते हैं ना, ये वही बातें यहां पे लिखते हैं। इसीलिए कहता हूं कि कम से कम आपके पास FAR 1 की नॉलेज हो तो ऑडिट का पेपर आपके लिए आसान हो जाता है। अगर FAR 1 भी ना हो, सिर्फ इंट्रो की बेस पे आए हो, तो फिर अजीत बन जाता है। एक अच्छा पॉइंट आया, लाइफ का, अप्रूवल का, डायरेक्टली एट्रीब्यूटिंग कॉस्ट का, तो ये सारी अच्छी बातें हैं जनाब। अब हर बच्चे के प्रोसीजर्स फर्क होंगे, कोई 8 लेके आएगा, कोई 6 लेके आएगा, कोई 5 लेके आएगा, कोई 4 लिखकर आएगा, जिसकी जितनी नॉलेज है, जिसको जितना लिखना है वो उसके मुताबिक ही मार्क्स लेगा। वो कहते हैं ना पंजाबी में कि जिन्ना गुड़ पाओ ओनी ओना मीठा, कुछ इस तरीके से है, तो जितना गुड़ डालते जाएंगे उतना मीठा होता चला जाएगा। क्या ये बात समझ आती है? अब आपके लिए एक सरप्राइज है। सरप्राइज ये है आपके लिए एक सरप्राइज है सरप्राइज ये है कि कल और परसों ऑडिट की क्लास नहीं होगी, मगर 2 क्लासेस अपलोड की जाएंगी LMS के ऊपर, जिसके अंदर ऑडिट नहीं होगा, अकाउंटिंग होगी। कुछ स्टैंडर्ड्स ऐसे हैं जो कि आपने बचपन में किए थे या अभी तक शायद ना पढ़े हो FAR 2 में, और ये वो स्टैंडर्ड्स हैं जिनका आगे ISA 705 और 706 और 560 के अंदर बहुत हैवी रोल है, और उन स्टैंडर्ड्स के नाम है IAS 8 और 1037। तो कल और परसों के लिए 2 लेक्चर्स, एक IS 8 पे होगा, एक IS 1037 पे होगा, अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स जिसके अंदर डिस्कस किए जाएंगे। सवालों की प्रैक्टिस नहीं करनी, अकाउंटिंग ये नहीं करना कि अब आप उसके बाद जो है वो प्रैक्टिस शुरू कर दें, 8-8 सवाल कर रहे हो या 5 पेपर शुरू करते हैं, ये नहीं करना। जस्ट आपको नॉलेज देनी है कि IS 8 में क्या बातें हैं और 1037 में क्या बातें हैं, क्योंकि अगर आपको ये बातें नहीं आएंगी तो फिर आपको आगे 705, 706 और 560 में मसला आएगा। तो यहां पे हम अपना ऑडिट को रोक रहे हैं 2 दिनों के लिए, फ्राइडे एंड सैटरडे। अच्छा है ना, फ्राइडे एंड सैटरडे। तो नेक्स्ट 2 डेज लेक्चर्स आपको मिलेंगे अकाउंटिंग के, पोर्टल के ऊपर ही, LMS के ऊपर ही, उसका एक सेपरेट लर्निंग पाथ बना होगा, सेपरेट लर्निंग पाथ बना होगा अकाउंटिंग कॉन्सेप्ट्स के नाम से या अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स के नाम से। वो आपने लाजमी अटेंड करने हैं, क्योंकि मंडे ऑनवर्ड्स जब हम लोग रिपोर्ट्स के बड़े वाले एरिया में दाखिल होंगे, 705, अभी 700-701 पड़ा नहीं, छोटे एरियाज हैं, 705 बड़ा एरिया है, जो जब हम 705 में जाएंगे तो आप देखेंगे इसकी इम्प्लीकेशंस आपको ICAP के पास्ट पेपर्स में नजर आ रही होंगी, और मैं नहीं चाहता कि जिस टाइम पे हम पास्ट पेपर्स कवर कर रहे हो तो आप ये कहें कि सर वो स्टैंडर्ड तो हमने बचपन में किया था, या वो स्टैंडर्ड अभी हमने करना है, या हमारा जो FAR 2 के टीचर हैं वो पीछे हैं या वो आगे हैं, डजंट मैटर, एटलीस्ट आपके पास बेसिक कॉन्सेप्ट होंगे तो फिर 705 आपको अच्छे से समझ आएगा।
तो 8, 10, 37 ये दो लेक्चर्स अपलोड किए जाएंगे फ्राइडे एंड सैटरडे को, ताकि अकाउंटिंग नॉलेज साथ साथ बरकरार रहे और ऑडिट में उसका तड़का हम लगाते रहें। एम आई क्लियर? तो वो लेक्चर्स फन टाइम के लिए नहीं है, उसमें सिर्फ और सिर्फ कॉन्सेप्ट होगा, रेलेवेंट बात होगी और वो आपने देख लेनी है। जब आप वो अंडरस्टैंड कर लेंगे, कवरेज कर लेंगे, तो आपने वापस आना है 701 के ऊपर, और 701 के अंदर जो एक एरिया आपको नजर आएगा, एक बॉक्स आपको नजर आएगा, ये वाला बॉक्स, यहां पे आपने लिख देना है, बल्कि अभी लिख दें कैरी फॉरवर्ड। ये बॉक्स हम लोग पढ़ेंगे जब हम लोग चैप्टर 14 तकरीबन एंड कर चुके होंगे, करने के बाद वापस आएंगे, फिर ये आपको बॉक्स समझ आएगा। अभी इस पॉइंट के ऊपर, चूंकि आपने 705 706 नहीं पढ़ा, तो ये बॉक्स आपको समझ नहीं आएगा। इसमें कुछ मुश्किल बातें लिखी हुई हैं, कुछ डिफिकल्ट, कुछ गंदे गंदे से वर्ड लिखे हुए हैं, अभी इग्नोर करें। और करना आपने उसके बाद ये है, मैं नेक्स्ट 2 डेज का प्लान आपको दे रहा हूं, करना उसके बाद आपने ये है कि 701 के अभी तक जो सवाल आए हैं ना, कम ही है, बस ये है, 3 सवाल आए हैं अभी तक, ये 3 सवाल खुद कर लें रिवाइज करके। तो नंबर 1 अकाउंटिंग लेक्चर्स लेने, नंबर 2 उस बॉक्स के आगे लिखना है कैरी फॉरवर्ड, वो आपने अभी लिख दिया होगा, तो वो पॉइंट निकाल देते हैं। तो नंबर 2 इज ये 3 सवाल सॉल्व कर लें, और सॉल्व करके अपने पास संभालने नहीं है, सॉल्व करके ग्रुप में शेयर भी कर लें कि सर हमने ये सॉल्व किया, देखें ये सही है या नहीं है। डन, कर लेंगे, हो जाएगा। मैं चाहूं तो 5 मिनट में करवा सकता हूं, मुझे कोई मसला नहीं है, बट मैं चाहता हूं कि 701 को थोड़ा सा आप खुद से परस्यू करें, और अगर आपका दिल कर रहा हो या जोश आए कि यार मुझे कैम लिख के भी चेक कर देना चाहिए, तो कोई सा भी एक एरिया पकड़ लीजिएगा, मैं ये फाइल भी आपसे शेयर कर दूंगा, या उसी जी ड्राइव में अभी अपलोड कर देता हूँ। तो ये फाइल आपने पकड़नी है, और इस फाइल के मुताबिक कोई से 2 एरियाज पकड़ के आप उस पर जरा कैम बना के देखिएगा, आपको मजा आएगा। गलतियां होंगी, बहुत होंगी, मगर उन गलतियों से परेशान नहीं होना, सीखना है, ठीक है? सीखेंगे तो आगे जाएंगे, शुरू में परेशान हो जाएंगे ना, तो फिर आगे मसले आएंगे। डन, रब रखा, अल्लाह हाफिज़।